केंद्र सरकार ने फाइल नंबर 04-01/2022 के तहत इस फॉर्मूले पर प्रतिबंध लगाया था, लेकिन जांच में पाया कि शीशन फार्मास्यूटिकल जैसी कंपनियां जो इस कफ सिरप को बेच रही थी ने न तो बोतल पर चेतावनी लेबल लगाया, न ही WHO GMP यानी गुणवत्ता प्रमाण पत्र हासिल किया था। देश में 5,308 MSME दवा कंपनियां हैं, जिसमें से 3,838 दवा कंपनियों ने WHO GMP यानी गुणवत्ता प्रमाण पत्र तो हासिल किया, लेकिन 1,470 कंपनियों ने इसके लिए आवेदन तक नहीं किया। शीशन फार्मा भी उन्हीं 1,470 कंपनियों में से एक है जो बिना प्रमाण पत्र के जेनेरिक दवाएं बनाकर बेच रही थी। CDSCO की जांच में श्रीसन फार्मा की फैक्ट्री में DEG यानी डाइथिलीन ग्लाइकॉल से भरे बिना बिल वाले कंटेनर मिले। DEG यानी डाइथिलीन ग्लाइकॉल अत्यंत जहरीला केमिकल है, जिसे सिरप में केवल 0.1% तक मिलाने की अनुमति है, लेकिन कंपनी 46 से 48% तक DEG का उपयोग कर रही थी। जांच से पता चला कि फिनाइलफ्राइन HCl जो एक महंगा केमिकल है की लागत बचाने के लिए कंपनी सस्ते और खतरनाक DEG का इस्तेमाल कर रही थी। ये लापरवाही गांबिया कफ सिरप कांड के बाद आई सख्त चेतावनियों के बाद हुई, जिसमें केंद्र सरकार ने सभी दवा कंपनियों के लिए WHO GMP प्रमाण पत्र अनिवार्य किया था। केंद्र सरकार ने दवाओं के लाइसेंसिंग के लिए ऑनलाइन नेशनल ड्रग लाइसेंसिंग सिस्टम और CAPA पोर्टल भी बनाया, ताकि सिंगल विंडो सिस्टम के तहत दवाओं और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट का लाइसेंस लिया जा सके। लेकिन केवल 18 राज्य ही इस पोर्टल से जुड़े और बाकी राज्यों ने इस पोर्टल की अनदेखी की, जिसका नतीजा अब आपके सामने है। कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत हो रही है। बच्चों की लाशें लेकर माता पिता न्याय के लिए भटक रहे हैं। ये मामला केवल कुछ राज्यों तक सीमित नहीं है, बल्कि पूरी फार्मा इंडस्ट्री की साख पर सवाल है। जब जहरीली दवाएं बच्चों की जान ले रही हों और सिस्टम सुस्त पड़ा हो, तो ये देश के हर नागरिक के लिए खतरे की घंटी है।